आओ नाइस, ये देखो हमारी बड़ी वाली सी गाड़ी आ चुकी है। ये देखो, ओ नो, इधर से भी गाड़ी आएगी, इधर से भी आएगी। वाह, ये देखो सारी गाड़ियां हमारी तैयार है। इस पे देखो सभी जानवरों को हमने लोड कर दिया है। ये देखो शेर है, इधर मोर है, सॉरी इधर ये पैरोट है, और इधर हाथी भी हमने लोड कर दिया है। और ये देखो हमारी दोनों आ गई हैं ट्रैक्टर भी, एक बड़ी वाली ट्रैक्टर आ गई है, एक छोटी वाली ट्रैक्टर आ गई है, जो कि मिट्टी को लोडिंग करके आ रही हैं। तो इस रास्ते पे हमारी सभी गाड़ियां जाएंगी। तो पहले हमारी R15 जाएगी, तो इसके लिए हम लोग इसे सही से रख देते हैं यहाँ पे। और ये देखो हमारी R15 आ गई। ओ नो नो नो, ये क्या है? आगे तो इतना बड़ा सा लकड़ी है, तो इसे कैसे हटाएंगे हम लोग? हमारी गाड़ी तो अब आगे नहीं जा सकती है, तो इसके लिए हमें जेसीबी को बुलाना पड़ेगा। तो चलो हम लोग जेसीबी को बुलाते हैं, उसके बाद फिर इन लकड़ियों को हटाएंगे। चलो चलो चलो, जेसीबी आ गई हमारी। वाह, ये देखो अब बड़ी सी जेसीबी इस लकड़ियों को इधर से, जेसीबी को पहले इधर लाते हैं। ओ नो, ये क्या? इधर आगे भी एक कार है। चलो पहले हम इस कार को बैक करते हैं। चलो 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 चलो, वाह वेरी नाइस। तो चलो हम अब इसे ऐसे बैक करके घुमाएंगे, उसके बाद फिर इन लकड़ी को हटाएंगे यहाँ से। तो चलो हटाओ हटाओ हटाओ, ठेलो ठेलो। वाह, ओ माय गॉड, ये देखो कितना भारी है ये लकड़ी। चलो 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 हटाओ। वाह, बहुत बढ़िया। चलो चलो चलो, पलट दो इसको। वाह वेरी नाइस, बहुत बहुत थैंक यू जिसभी तुम्हारा लकड़ी हटाने के लिए बहुत बहुत थैंक यू। तो चलो अब हमारी R15 गाड़ी यहाँ से निकलेगी। ओ वाह, ये देखो, ओ नो, आगे भी एक लकड़ी है। ओ नो, इतनी सारी लकड़ियों को कौन यहाँ पे इकट्ठा करके रखा है रोड पे? चलो इन लकड़ी को फिर से हम लोग हटाते हैं यहाँ से। चलो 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 चलो, पहले हम अपने इस वाली गाड़ी को बैक करेंगे। तो चलो, वाह बहुत बढ़िया। चलो फिर इसे हम हटाते हैं यहाँ से रोड से। चलो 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 चलो, वाह बहुत बढ़िया। चलो हटाओ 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 हटाओ। वाह, ये देखो, वाह बहुत बढ़िया। थैंक यू जेसीबी, थैंक यू। अब तुम जा सकते हो, तुम्हारा काम हो गया, अब तुम यहाँ से जा सकते हो। चलो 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 चलो, वाह तुम अब मिट्टी लोडिंग करना है यहाँ पे। चलो, वाह बहुत बढ़िया। चलो हमारी R15 गाड़ी जा सकती है। वाह वेरी नाइस। उसके बाद आ गया हमारा, ये देखो हम इस वाली गाड़ी को लेकर के जाएंगे। हम इस वाली गाड़ी को इस रोड के रास्ते लेकर के जाएंगे। वाह वेरी नाइस। ये देखो हमारी गाड़ी कितनी आराम से जा रही है इन रोड पे। वाह वेरी नाइस। चले जाओ, तुम आगे चले जाओ। वाह वेरी नाइस। उसके बाद हम लेकर के आएंगे अपने जो ये मिट्टी लोडिंग है, इसको लेकर के आएंगे। पहले बड़ी वाली से ट्राली को लेकर के आएंगे। देखो, वाह वेरी नाइस। ये देखो हमारा रोड कितना बढ़िया है, देखो इस पे कितने अच्छी से जा रही है हमारी बड़ी वाली ट्रैक्टर। वाह वेरी नाइस। देखो देखो देखो, आगे ये चली गई, तो देखते देखते आगे चली गई। वाह वेरी नाइस। इसको हम ऐसे इधर साइड में लेकर के जाएंगे, रोड से उतार करके मिट्टी यहाँ कुराएंगे हम। वाह वेरी नाइस। चलो अब हमारी आ गई छोटी वाली ट्रैक्टर। तो चलो इसे भी हम लोग यहाँ से उतारते हैं, इसे उधर चढ़ाएंगे। वाह वेरी नाइस। देखो कितना प्यारा लग रहा है हमारा छोटा सा ट्रैक्टर। चलो इस पे भी मिट्टी लोडिंग है। चलो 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 तुम, वाह तुम्हें भी ऐसे यहाँ से उतारेंगे। देखो, वाह वेरी नाइस। चलो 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 चलो, वाह देखो दोनों ट्राली एक पास में जाके लग गई। उसके बाद पुलिस वाली गाड़ी को हम लोग उठाएंगे, और पुलिस वाली गाड़ी को ऐसे करेंगे, इस पे चलाएंगे। वाह वेरी नाइस। ये देखो हमारी पुलिस वाली कार है। वाह देखो जा रही है, ये भी ऐसे चली जाएगी रोड से। वाह वेरी नाइस। उसके बाद हम अपने इस स्कूटी को भी चलाएंगे इस पे। वाह, ये देखो इसका हैंडल मैं पकड़ लेता हूँ। चलो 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 चलो, वाह वेरी नाइस। चलते रहो चलते रहो। वाह वेरी नाइस।